जैसे कि मैं सो रही थी, अभी मैं जाग गई हूँ क्योंकि आया है मेरा दो पार्सल जिसका मैं बेसब्री से इंतजार कर रही थी। और এতিয়া हल मोर इमान बिलक पार्सल এতিয়া লৈ যাই আছো और अलपमान पिছত यार अनबॉक्सिंग करिम और এতিয়া मैं खुलिम मोर पार्सल किता। चलो शुरू करते हैं। टा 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 टा। वाह ट्यू याहू। इसके बाद और एक डिब्बा टन टन। इसको आता है ऐसे। ही। ये है इसमें ये रही ट्यू और ये रही मिक्सिंग। ये हल्का फुल्का है, अच्छा है, आई लाइक इट। अभी थोड़े देर बाद इसको भी इस्तेमाल करके दिखेगा, लेकिन जो है नहीं है। अभी ये है दूसरा बॉक्स। इसको थोड़ा सा ऐसे साइड करके रखते हैं। इसको कहाँ से खोले समझ में नहीं आ रहा है। हाँ, इधर से खोलते हैं। हाँ, अब आता है टेन टेन। अब ये इसको खोलते हैं इधर से। फिर सबसे पहले आता है हम लोगों का कहीं, हाँ, ये बड़ा वाला का। फिर आता है ये छोटा छोटा का। और फिर उसके बाद आता है ये वाला ट्रे। टन टन। नहीं है तो और है बहुत सारा सामान इसके अंदर। ये है नोजेस। और फिर आया इसको शायद साइड में से ऐसे करके करता है। और फिर हैप्पी बर्थडे, ये वाला एडवांस मेरा बर्थडे की छोड़ दो। और फिर आया है ये सब का कितना अच्छा दिख रहा है ये। फिर इसके बाद आया है ये टेबल पर। फिर है ये कटक और ये ब्रश। हाँ, सब है, अच्छा है। और ये तीन कटक टिकू ये है। और फिर एक है लास्ट में ये नाजानो। আৰু এইখিনি হ'ল মোৰ আজিৰ পাৰ্চেলটো। এই চাহে বিউটিফুল। আৰু আজি ভিডিঅ'টো ইয়াতে সামৰণি মাৰিলোঁ। বাই বাই।